एक छोटा सा चूहा हरे भरे रास्ते पर आराम से चल रहा था। वो बहुत खुश था और इधर उधर देखता हुआ आगे बढ़ रहा था। तभी अचानक एक बिल्ली की नजर उस छोटे से चूहे पर पड़ी। बिल्ली को देखकर चूहा बहुत डर गया और तेजी से भागने लगा। चूहे को भागते देखकर बिल्ली घमंड से हंसने लगी, लेकिन तभी वहां एक बड़ा कुत्ता आ गया। कुत्ते को देखते ही बिल्ली डर गई और जल्दी जल्दी भागने लगी। अब कुत्ता बिल्ली को देखकर हंसने लगा। तभी अचानक चिड़ियाघर से एक शेर भाग निकला। शेर को देखते ही कुत्ता भी डर गया और वहां से भाग गया। लेकिन शेर भी बहुत बहादुर नहीं था। वो इंसानों से डर रहा था और उनसे बचकर छिपने की कोशिश कर रहा था। तभी एक इंसान वहां आया, लेकिन जैसे ही इंसान ने अपने पैरों के पास एक छोटा सा चूहा देखा, वो भी डरकर पीछे कूद गया। और तभी समझ में आया, इस दुनिया में हर कोई किसी न किसी से डरता है।